आज हम सीखेंगे महाप्राण ध्वनि, जिसके लिए हम किसी भी सुविधाजनक आसन जैसे सुखासन या पद्मासन में बैठेंगे। स्पाइन गर्दन एकदम सीधी रहेगी। हाथों की मुद्रा ज्ञान मुद्रा, इंडेक्स फिंगर और थंब के टिप हल्के प्रेशर के साथ मिले हुए, शेष तीनों उंगलियां सीधी हल्की ऊपर की तरफ मुड़ी हुई और इन्हें थाइस के ऊपर स्थापित करें। आंखें स्मूथली बंद रहेगी। इनहेल और एक्सेल करेंगे हमिंग के साथ, और हमिंग के टाइम जब हम एक्सेल करेंगे तो धीरे धीरे हमारा पेट अंदर की तरफ जाएगा। इनहेल करें, एक्सेल करें हमिंग के साथ।